वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हम अदरक को अच्छी तरह धो लेंगे और बारीक कद्दूकस से इसको कस लेंगे। कसी हुई अदरक को हम छलनी में डालेंगे और दबाते हुए इसका सारा जूस निकाल लेंगे। जूस निकालने के बाद जो अदरक बचेगी उसे भी हम इस्तेमाल करेंगे। उसके लिए आप वीडियो का पार्ट 2 अवश्य देखें। अदरक का जूस निकल गया है। इसे हम गर्म करने के लिए गैस पर तवा रखकर उसके ऊपर रख देंगे। याद रहे, कभी भी अदरक के रस को डायरेक्ट गैस पर गर्म ना करें। इसे जब भी गर्म करें या तो माइक्रोवेव करें या फिर तवे के ऊपर रखते हुए गर्म करें। अदरक अच्छे से गर्म हो गई है। अब हम एक कटोरी में ले लेंगे शहद और 1 चम्मच डाल देंगे गर्मा गर्म अदरक का जूस। दोनों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और ये सर्दी खांसी की दवाई बनकर तैयार हो गई है। जब भी आप इस्तेमाल करें अदरक के रस को गर्म